वालेकुम जी। आज मैं आपको हायर के डबल डोर फ्रिज दिखाऊंगा और ये फ्रिज है 22 क्यूबिक फीट का ब्राउन कलर के अंदर। इसके साथ साथ आपको मैं दिखाता जाता हूँ ये ब्लैक कलर का, ये भी 22 क्यूबिक फीट का फ्रिज है और जो इनका लेटेस्ट आर्टिकल मेरे पास आ चुका है जो इन फ्यूचर भी आपको मिलेगा तो वही है इसका 4 डोर रेफ्रिजरेटर्स है। फ्रीज़र और फ्रिज आपको मैं दिखा देता हूँ। ये इसका डिपार्टमेंट फ्रीजर का है जी, ऊपर ये फ्रिज है और ये लेटेस्ट आर्टिकल के अंदर आ चुका है। इन्वर्टर यूनिट है, ये आपका सोलर पे भी चलेगा और यूपीएस पे भी चलेगा। ये हमारे पास ब्लैक कलर के अंदर अवेलेबल है। किसी भी मेरे भाई को चाहिए वो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करे, स्पेशल प्राइस उसको दूंगा। थैंक यू सो मच।